दिस इज अ रैटल फ्रॉम अ रैटल स्नेक। मैंने हमेशा सोचा है कि रैटल स्नेक रैटल के अंदर क्या होता है और यह साउंड कैसे करता है। मुझे लगा कि यह मरैकास की तरह काम करता है। अगर आप एक मोरका के अंदर देखें तो उसमें छोटे छोटे बिट्स होते हैं जो आपस में टकराकर साउंड बनाते हैं। लेकिन मैं गलत था। रैटल स्नेक रैटल्स मोरकास की तरह साउंड नहीं करते, क्योंकि आइए इस रैटल के अंदर देखते हैं। यह पूरी तरह हॉलो है, इसलिए यह मोरका की तरह साउंड नहीं कर सकता क्योंकि इसके अंदर कुछ भी नहीं है। अब ध्यान से देखिए, अगर मैं रैटल को खींचता हूं तो इसका एक पीस अलग हो जाता है। ऐसा लगता है कि रैटल अलग अलग सेक्शंस में टूट सकता है। यह वाला 16 अलग अलग सेक्शंस से बना है। जब भी रैटल स्नेक अपनी स्किन शेड करता है, उसकी टेल के आखिर में एक बिट ऑफ स्किन जुड़ जाता है। यही बिट ऑफ स्किन रैटल के नीचे जुड़ जाता है। इस तरह रैटल बढ़ता है। लेकिन ये रैटल्स साउंड कैसे बनाते हैं? ध्यान से इस सेगमेंट को देखिए। इसे आधे में काटा गया है। नोटिस कीजिए कि पिछला सेगमेंट इसके अंदर अच्छी तरह फिट हो जाता है। यहाँ एक इमेज है जो पूरे रैटल का क्रॉस सेक्शन दिखाता है। एक सेक्शन सफेद रंग में हाईलाइट किया गया है। क्या आप बता सकते हैं कि सेक्शंस एक दूसरे के अंदर लूसली फिट होते हैं? यह स्नग फिट नहीं है, यह बहुत ही लूज फिट होता है। इससे सभी सेगमेंट्स हिल सकते हैं और मूव कर सकते हैं। अब सोचिए, अगर रैटल को हिलाया जाए तो ये सेगमेंट्स एक दूसरे से बार बार टकरा सकते हैं, जिससे रैटलिंग साउंड बनता है। लेकिन ऐसा नहीं जैसे मैं कर रहा हूं। यह रैटल स्नेक रैटल की असली साउंड नहीं है, क्योंकि रैटल स्नेक्स अपना रैटल मुझसे कहीं ज्यादा तेजी से हिला सकते हैं। जबकि ये साउंड एक रैटलिंग साउंड की तरह लगता है। रैटल स्नेक्स अपना रैटल इतनी तेजी से हिलाते हैं कि यह एक बजिंग साउंड की तरह सुनाई देता है, और यही वजह है कि रैटल स्नेक रैटल्स साउंड बनाते हैं।